तुम हंसते हो मुझे हंसाने के लिए, तुम रोते हो मुझे रुलाने के लिए। तुम एक बार रूठ कर तो देखो, मर जाएंगे तुम्हें मनाने के लिए। मैंने किया है गुनाह मां, मुझे माफ करना। मेरी मां, तू कभी मुझसे नाराज ना होना। नहीं रह पाऊंगा मैं तेरे प्यार के बिना। सॉरी कहने पर मां तू मुझे माफ कर देना। इस कदर हमसे रूठ ना जाइए, माना गलती हुई है हमसे, पर ऐसे खामोश ना हो जाइए जो दोगे सजा होगी। कबूल हमें, बस एक बार मुस्कुरा जाइए। खता हो गई तो फिर सजा सुना दो, दिल में इतना दर्द क्यों है वजह बता दो। देर हो गई याद करने में जरूर, लेकिन तुमको भुला देंगे ये ख्याल मिटा दो। कहते हैं कि रिश्ते में सॉरी और थैंक्स नहीं होने चाहिए, लेकिन हकीकत में यही दो लफ्ज रिश्तों को बचाते हैं। किसी को चोट पहुंचाकर माफी मांगना बहुत आसान है, पर खुद चोट खाकर किसी को माफ करना उतना ही मुश्किल। गलती हो जाती है मेरे दोस्त, मुझसे तू मना लिया कर। छोटा हूं तुझसे, मुझे गले से लगा लिया कर। गुस्से में कभी गलत मत बोलो, मूड तो ठीक हो ही जाएगा, पर बोली हुई बातें कभी वापस नहीं आती। सोचता हूं जिंदा हूं, मांग लूं सबसे माफी, ना जाने मरने के बाद कोई माफ करे या ना करे। सॉरी भी आपको वही बोलता है जिसकी जिंदगी में आपकी अहमियत उसके अहंकार और आत्मसम्मान से ज्यादा होती है। सॉरी कहना बिगड़े रिश्तों को फिर से सही करने की तरफ पहला कदम है। कोई भी परफेक्ट नहीं होता, सब गलती करते हैं और दिल दुखाते हैं, लेकिन अपनी गलती को समझना और माफी मांगना ही आपको परफेक्ट बना सकता है। सॉरी कहने से माफी मिलने के रास्ते खुलते हैं और टूटे हुए रिश्ते फिर से जुड़ते हैं। मैं माफी मांगने में बहुत अच्छा तो नहीं हूं, लेकिन मैं आपसे माफी मांगता हूं। रूठना और मनाना तो लगा रहता है, लेकिन छोड़कर दूर जाने का हुनर कहां से सीखा तुमने? मुझे कोई हर्ज नहीं तुझसे माफी मांगने पर, लेकिन मेरी खता क्या है वो बता दे। गलती हो जाती है गर तो मुझे तू मना लिया कर यार। मेरे लिए तू खास है, गले लगा लिया कर यार। सड़क कितनी ही साफ हो, धूल तो हो ही जाती है। इंसान कितना भी समझदार हो, भूल तो हो ही जाती है। जिंदगी में उस इंसान को कभी मत खोना जो सब भूलकर आपके साथ रहता हो। हो सकता है हमने आपको कभी रुला दिया, आपने तो दुनिया के लिए हमें भुला दिया। हम तो वैसे भी अकेले थे इस दुनिया में। क्या हुआ अगर आपने मुझे एहसास दिला दिया? मैं जानती हूं मैंने गलत किया है, तुम्हारी खुशी में ही मेरी खुशी है। प्लीज मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो। मैंने तुम्हें गुस्सा दिलाया, पर जब तुम गुस्सा होते हो तो मुझे और भी क्यूट लगते हो। मैं आपको तंग करती हूं, उसके लिए सॉरी। हमारी प्रेम कहानी और हमारा रिश्ता 7 जन्मों का है। चलो फिर से नई जिंदगी शुरू करते हैं, और मेरी गलती के लिए प्लीज मुझे माफ कर दो। आप हमेशा मेरे जीवन के पहले और आखिरी प्यार रहेंगे। मुझे माफ कर देना अगर मैंने आपको कभी ऐसा महसूस नहीं करवाया। मैं जानता हूं तुम कितनी गुस्से हो और तुम पर क्या गुजर रही है। मुझे उम्मीद है हमारे बीच जो कुछ भी हुआ उसके लिए तुम मुझे माफ कर दोगी। मैं जानता हूं कि मैं परफेक्ट नहीं हूं, मैं गलतियां करता हूं। मैंने तुम्हें ठेस पहुंचे उसके लिए। डियर वाइफी, मैंने जो कुछ भी कहा मैं उसके लिए शर्मिंदा हूं। मैं जानता हूं कि मैंने अपना आपा खो दिया था और वो सब कुछ नहीं बोलना चाहिए था। आई एम सो सॉरी हनी, मेरा मकसद आपको चोट पहुंचाना नहीं था और न कभी मैंने ऐसा करने का सोचा है। मुझे शर्म आती है कि मैंने तुम्हारे साथ ऐसा किया। मुझे प्लीज एक और मौका दे दो। मुझे जानता हूं मैं गलत था, मुझे पता है कि मैंने तुम्हें रुलाया है, लेकिन मुझ पर विश्वास करो, मेरा मतलब कभी भी तुम्हें चोट पहुंचाना नहीं था। काश मैं तुम्हें दिखा सकता कि कैसे मेरी गलती मुझे अंदर ही अंदर खा रही है। मैं वादा करता हूं कि वैसा ही पति बनूंगा जैसा तुम चाहती हो। यह भी ना सोचो कि किसी को सॉरी बोलने से वो वापस आ जाएगा, क्योंकि जब दर्द दिल पर होता है तो रिश्ते दूर चले जाते हैं। जो मैंने किया मैं उसके लिए शर्मिंदा हूं, मैं इसके लिए कोई बहाना नहीं बना रहा। मैंने बहुत बड़ी गलती की है और अब मुझे उस बात का पछतावा है। दोस्त प्लीज मुझे इस बार के लिए माफ कर दो। जब मैं जानता हूं कि सॉरी कहना काफी नहीं है तो मैं सॉरी कैसे कहूं, और जब मैं जानता हूं कि मैं खुद को ही माफ नहीं कर सकता तो आपसे माफी कैसे मांगूं? जब आप दोस्त से माफी मांगते हैं तो उसे ये एहसास दिलाते हो कि आपने उनके दर्द को समझा और फिर से सब कुछ सही करना चाहते हैं। मुझे मेरे व्यवहार से बहुत अफसोस है। काश मैंने जो कहा उस पर मेरा कंट्रोल होता। काश
मैंने जो कुछ अभी कहा या किया है वह सब कुछ वापस ले सकता और सब कुछ वैसा ही कर सकता जैसा पहले हुआ करता था।